2014 से 19 5 साल हरियाणा का मंत्री रहा। जनता का आशीर्वाद, समाज का आशीर्वाद, पार्टी का आशीर्वाद, भगवान का आशीर्वाद। 5 साल तक किसी के दुख में नहीं, सुख में नहीं, शादी में नहीं, ब्याह में नहीं, मरने में नहीं, गिरने में नहीं, शमशान नहीं, कब्रिस्तान नहीं, रस्म पगड़ी नहीं, चौथा नहीं। 5 साल बिल्डिंगों के साथ विदेश घूमने में लगा दिए, हवाई जहाज में। उसके कुछ समर्थक कहते हैं पैसे के दम पर जीत जाएगा। 30 साल पहले चेतीलाल वर्मा जी भी आए थे, कई लाख करोड़ रुपए उद्योगपति थे, 3000 गाड़ियों का काफिला था। इस फरीदाबाद की जनता ने उसकी जमानत जब्त करा के देखी।